Now look at this, dear. This question based on collinearity of points. If points 3, 3, h, 0 and 0, k are collinear. These are a, 3, 3, b, h, 0 and c, 0, k. Are collinear, then what is the value of 1 by h plus 1 by k? So again, it's your smart call, and without wasting too much time, directly you will go to where? Area of triangle, which is, and in fact, condition of collinearity, what it says, points are collinear when the determinant value of these should be equal to 0. So this should be 0. So now we have points x1, y1, x2, y2, x3, y3. Substitute the value 3h, 0, correct? 3, 0, k, 1, 1, 1 is equals to 0. Now when you simplify, expand this determinant, somewhere you will get 3k plus 3h equals to hk. Now divide by 1 by h, 1 by k we are looking, divide by hk to both sides. So what will happen here? Or you take this side k, divide by hk, 3 by h, 3 by k equals to 1. Therefore 1 by h plus 1 by k equals to 1 by 3. So 1 by 3 is the correct option. Right here, it's a basic one. Means points are collinear, so determinant value should be equal to 0. And then you put the values x1, x2, x3, y1, y2, y3 and 1, 1, 1. And simplify, you will get the condition. And the value 1 by h plus 1 by k, 1 by 3 k. Okay? This tarah se, is tarah ke collinearity wale problems you can do easily. Correct there? Collinearity wale problems rehte hain exam mein. बड़े छोटे छोटे क्वेश्चन होते हैं, बट एग्जाम में गलती होने की ज़्यादा चांसेस होती है. ठीक है, तो वो थोड़ा केयरफुली आपको करना है, समझ के करना है कि क्या वो कोलिनियर है नहीं. जैसे एक सिचुएशन देखते हैं, डियर एनडीए में ही आई हुई है. लुक एट दिस, प्रॉब्लम इज if AB, CD and A minus C, B minus D are collinear, then which one is correct? Which one is correct? Options are BC minus AD equals to 0, AB minus CD equals to 0 and C is BC plus AD equals to 0 and D is AB plus CD equals to 0. Okay? So again, without wasting time, the same thing you will write this one, correct? And you have to expand the determinant and see which condition is going to satisfy. So you have x1, y1, points are collinear given. So this determinant value should be 0. x1 we have a, x2 we have c, and x3 is a minus c. Then we have y1, y2, and y3. Fine. And then 1, 1, 1 is equals to what? 0. According to question. Now, this determinant, we have to expand and we have to match one of the correct options. See dear, if you subtract this a minus c, b minus d, so this determinant value becomes 0, correct? And this is given 0. So what it is there, aapko inme se condition dhoondna hai. To aap kya kare? Koshis kare maximum zeros calculate karne ka. Yahan pe aapko baat samajh mein aa rahi ki are collinear, to isme se kaun sa condition satisfy hoga? Theek hai? To aap isko determinant ko expand kare, property laga ke kar sakte hain ya jaise bhi dekhe. तो अगर आपने a माइनस सी, b माइनस डी, 1 माइनस 0 किया, ठीक है, तो कॉमन लेने में भी इजी होगी. ठीक है, या आप एक्सपेंड कर सकते हैं, जीरो ज्यादा लिखे हैं, एक जीरो यहाँ आएगा, एक जीरो इधर आ जाएगा, तो आप ऐसे भी जा सकते हैं या एक्सपेंड कर दीजिए डायरेक्ट a ले लिया. सो d माइनस बी प्लस डी,
इट्स योर कॉल, आपको कैसे बढ़ना है। सी ले लिया तो बी माइनस बी प्लस डी एंड फाइनली ए माइनस सी, देन व्हाट विल हैपन, ए माइनस सी, इफ यू हैव टेकन ए माइनस सी देन बी माइनस डी, ठीक है। अब इसको आप एक्सपेंड करके देखिए व्हाट अल्टीमेटली विल गेट, इक्वल टू जीरो ए डी ए बी ए डी माइनस बी सी प्लस बी सी माइनस सी डी, इधर आ गया ए बी माइनस ए डी माइनस बी सी प्लस सी डी इक्वल्स टू जीरो, ठीक है। तो ये सारे कटेंगे क्या, ये तो सब कुछ कट जाएगा लगता है, नहीं बच जाएंगे कुछ, सी डी सी डी रह गया ए डी माइनस बी सी इक्वल्स टू जीरो, ए डी माइनस बी सी इक्वल्स टू जीरो और बी सी माइनस ए डी इक्वल्स टू जीरो, ए ऑप्शन इज द करेक्ट वन, ठीक है। सो अगेन इसमें आपको टाइम बचाना है, कितने कम टाइम में आप अच्छे से कर सकते हैं, दैट इज वॉट इम्पॉर्टेंट। मैथड कंसेप्ट इज वेरी सिंपल, बट वॉट इज इम्पॉर्टेंट हाउ टू यूर फ्लोइंग द सम, कितने टाइम में आप जल्दी से जल्दी सम को कंक्लूड करते हैं, दैट इज वॉट इम्पॉर्टेंट, क्लियर है। चले विल मूव टू द नेक्स्ट प्रॉब्लम और नेक्स्ट कंसेप्ट पे आते हैं पहले, ठीक है। सो नाउ विल सी द नेक्स्ट सिचुएशन विच इज एरिया ऑफ ट्रेपीजियम, करेक्ट, एरिया ऑफ ट्रेपीजियम विल राइट द फॉर्मूला एंड एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल, इनके रिजल्ट आप याद रखें, एरिया ऑफ ट्रेपीजियम एरिया ऑफ क्वाड्रिलेटरल दैट इज सफिशियंट। सो कोलिनियरिटी पे एक सम श्योरली इट इज देयर इन एनडीए, तो आप बहुत केयरफुली करना है आपको, गलती होने की चांसेस होती है तो बट केयरफुली डू, और कोऑर्डिनेट को बड़े आराम से धीरे धीरे पढ़ें, बहुत कंसेप्चुअल है, इसमें बिल्कुल हड़बड़ाने की जरूरत नहीं है। कैट दिस, एरिया ऑफ ट्रेपीजियम करेक्ट, सो इसके रिजल्ट को मैं डायरेक्ट लिख दूं, 1/2 अपने को पता है सम ऑफ पैरेलल साइड्स इनटू डिस्टेंस बिटवीन पैरेलल साइड्स। सो अगर x1 x2 x3 x4 4 ट्रेपीजियम के वर्टिसेस हैं तो एरिया क्या होगा डियर, 1/2 y2 प्लस y1 x1 माइनस x2 y1 प्लस y3 x3 माइनस x1 y2 प्लस y3 x3 माइनस x2। स्मार्टली ध्यान रखना, अगर y2 प्लस y1 कर रहे हो तो उल्टा यहां करो आप, x1 माइनस x2 y1 प्लस y3 तो x3, ये x1 यहां, यहां y3 है तो x3 माइनस x1 y2 प्लस y3 x3 माइनस x2 एंड दिस इज द एरिया ऑफ ट्रेपीजियम, ठीक है। समटाइम्स इन एनडीए दे एक्सपेरिमेंट मींस इन्होंने ये किया है एक्सपेरिमेंट कि वो एरिया ऑफ ट्रेपीजियम दे है वास्ट, तो अगर फॉर्मूला अगर याद नहीं है इन कार्टेशियन सिस्टम के अंदर देन वो क्वेश्चन छूट जाता है आपसे, तो एरिया ऑफ ट्रेपीजियम मस्ट टू रिमेंबर, एंड x1 y1 x2 y2 x3 y3 x4 y4 ऑल फोर आर वर्टिसेस ऑफ अ ट्रेपीजियम। नाउ एरिया ऑफ क्वाड्रिलैटरल देखते हैं, एरिया ऑफ क्वाड्रिलैटरल दिस इज सिंपल, व्हाट वी हैव टू डू, वी डिवाइड इनटू क्वाड्रिलैटरल इनटू टू ट्राइंगल्स, ठीक है। सो एरिया ऑफ दिस क्वाड्रिलैटरल विल बी एरिया ऑफ ट्राइंगल एबीसी, ट्राइंगल एबीसी प्लस एरिया ऑफ ट्राइंगल एडीसी, ठीक है। एंड वी नो एरिया ऑफ ट्राइंगल एबीसी व्हेन वर्टिसेस आर गिवन, दोनों एरिया को आप ऐड कर देते हैं, यू विल हैव एरिया ऑफ क्वाड्रिलैटरल, करेक्ट है। सो एरिया ऑफ ट्रेपीजियम एंड एरिया ऑफ क्वाड्रिलैटरल के रिजल्ट यू मस्ट टू रिमेंबर, ठीक है। सो विल मूव नाउ सम मोर बेसिक कंसेप्ट्स, ठीक है। चलिए अब हम आते हैं
सेंट्रियोइड, ऑर्थो सेंटर, इन सेंटर, ये सारे टर्मिनोलॉजी को समझने के लिए। इन पे भी एनडीए में एक प्रॉब्लम डिजाइन होती है। आई बिलीव बेसिक जो डेफिनेशन कहता है सेंट्रियोइड इन अ ट्राइंगल एबीसी, दैट इज अ इंटरसेक्शन ऑफ मीडियंस वेयर ऑल थ्री मीडियंस ऑफ अ ट्राइंगल इंटरसेक्ट, दैट पॉइंट इज नोन एज सेंट्रोइड, करेक्ट? दिस इज बेसिक, ऑल ऑफ यू नो। इन अ ट्राइंगल एबीसी द मीडियंस वेयर इंटरसेक्ट, दिस इज नोन एज सेंट्रोइड, वी रिप्रेजेंट बाय जी, दिस इज डी एफ ई, दीज आर मीडियंस, करेक्ट? वेयर मीडियंस इंटरसेक्ट एट अ पॉइंट इज नोन एज सेंट्रोइड। एंड व्हाट इज द कोऑर्डिनेट ऑफ सेंट्रोइड? So G is, let's say if we have x1, y1, x2, y2, x3, y3. These are vertices of a triangle ABC. So coordinate of centroid is this. This is x coordinate and this is going to be y coordinate. This is the centroid of the triangle ABC. So sometimes what happens, centroid is given, one point is missing, so that you have to remember. In this, geometrically what you have to remember also, that this median AG is to GD is 2 is to 1, all the medians. BD, BG is to GE, this is also 2 is to 1 say divide karti hai. ठीक है, सो दिस यू हैव टू रिमेंबर, क्लियर? इन दिस 2 इज टू 1 रेशियो पे जी पॉइंट डिवाइड्स द मीडियन, एडी इज टू जीडी इज 2 इज टू 1, बीजी इज टू जी इज 2 इज टू 1, सीई इज टू जीएफ दैट इज आल्सो 2 इज टू 1, सीजी इज टू जीएफ दैट इज आल्सो 2 इज टू 1. सो दिस इज अबाउट सेंट्रोइड, तो सेंट्रोइड के कोऑर्डिनेट्स दिमाग में होने चाहिए आपको। प्रॉब्लम में कभी कभी एक कोऑर्डिनेट मिसिंग होगा, तो वो मिसिंग कोऑर्डिनेट यू हैव टू कैलकुलेट, ठीक है? इन सबों पे प्रॉब्लम्स लेटर ऑन यू विल सी, फर्स्ट वी विल गो टू द कंसेप्ट पार्ट। दिस इज नोन एज सेंट्रोइड ऑफ अ ट्राइंगल एबीसी। नाउ वी विल मूव टू सर्कम सेंटर। सर्कम सेंटर, ऑल ऑफ यू अवेयर, इन ट्राइंगल एबीसी वेयर द साइड बाइसेक्टर मीट्स इज नोन एज सर्कम सेंटर। इन ट्राइंगल वेर द साइड बाइसेक्टर्स वेर इट मीट्स इज नोन एज सर्कम, एंड इट इज परपेंडिकुलर बाइसेक्टर डे ना। सो लेट्स से दिस इज ट्राइंगल एंड यू हैव सर्कल दिस, सो देन सर्कम सेंटर यू विल गेट, एंड दिस हाउ विल यू गेट साइड बाइसेक्टर, दिस वे, दिस वे and this, ठीक है? These are side bisect, this is O, let's say A, B, C, D, E, F, correct? So this distance O A, O B, O C and O D are same, remember? Not OD, OA, OB and OC, these distances are same and these are also known as radius, circum radius, correct? So suppose we have to calculate, find the circum center of a triangle, for this we have a formula also there, but wo formula aap yaad nahi rakhte aur yaad rakhne ki zarurat nahi hai, wo yaad bhi nahi hota, bahut lengthy formula hai. इसको हम कंसेप्चुअली करते हैं, प्रॉब्लम एक उठाते हैं, उस प्रॉब्लम से हम इसके सॉर्ट आउट करते हैं। क्वेश्चन लिखते हैं, फाइंड द सर्कम सेंटर, सर्कम सेंटर चाहिए अपने को, ठीक है? वर्टिसेस दिए हुए माइनस टू माइनस थ्री माइनस वन जीरो सेवन कॉमा माइनस सिक्स, एंड ऑल्सो फाइंड द रेडियस ऑफ द सर्कम सर्कल,
ठीक है, एबीसी ये तीन वर्टिसेस दिए हुए हैं। नाउ सर्कम सेंटर वी आर लुकिंग, सर्कम सेंटर चाहिए और सर्कम रेडियस चाहिए, ठीक है ना। तो ये ट्रायंगल हमने ड्रॉ कर लिया है, इस पॉइंट को मैंने सर्कम सेंटर को लेट से ए ले लिया, ओ ले लिया एंड लेट से एक्स वाई, दिस इज द पॉइंट, ठीक है। एबीसी हमने वर्टिसेस दिए हुए हैं। सो व्हाट वी नो दैट ओ ए, दिस ओ ए इक्वल्स टू ओ बी, करेक्ट, ओ बी इक्वल्स टू ओ सी, तो कोऑर्डिनेट के अकॉर्डिंग ए हमारा ये है, बी इज दिस एंड सी इज दिस। सो व्हाइल सब्स्टिट्यूटिंग ऑन ऑल दिस व्हाट वी डू, इसको हम डिस्टेंस फॉर्मूला से इक्वल करते जाएंगे, ठीक है। सी व्हाट इट कम्स, एक्स प्लस थ्री वाई इक्वल्स टू माइनस सिक्स, एक इक्वेशन ये हुआ। दूसरा आप डिस्टेंस ले लेंगे ओ बी स्क्वायर प्लस ओ सी स्क्वायर, ठीक है, वो आ जाएगा एक्स प्लस टू होल स्क्वायर प्लस वाई प्लस थ्री होल स्क्वायर इज इक्वल्स टू एक्स माइनस सेवन होल स्क्वायर प्लस वाई प्लस सिक्स होल स्क्वायर, ठीक है। हमने ओ ए और ओ सी ले लिया, ठीक है, इसको इक्वल कर दिया। इसको सिंप्लीफाई करने पे भी यार थ्री एक्स माइनस वाई प्लस टू ट्वेल्व। अब इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को सॉर्ट आउट कर लेंगे, सो वी हैव एक्स एंड वाई विल द कोऑर्डिनेट गेम थ्री कॉमा माइनस थ्री, सो दिस इज सर्कम सेंटर थ्री कॉमा माइनस थ्री। अब यहां से कहीं की भी डिस्टेंस निकालेंगे वो रेडियस हो जाएगा, लेट्स से ओ ए, सो ओ ए हमारा कितना आ जाएगा डियर, दिस इज गोइंग टू बी x हमारा क्या है थ्री, ए इज प्लस टू होल स्क्वायर, वाई इज माइनस थ्री एंड दिस इज प्लस थ्री होल स्क्वायर, सो दिस वे यू विल गेट रेडियस फाइव, रेडियस इज फाइव। सी मैंने इसलिए ऐसे कर दिया कि आई बिलीव आपको ये बिल्कुल समझ में आ गया करना क्या था। आपके जो ये डिस्टेंस हैं ओ ए ओ बी एंड ओ सी आर इक्वल, ओ हमने एक्स वाई एक पॉइंट ले लिया, वहाँ से हमने ओ ए डिस्टेंस, डिस्टेंस फॉर्मूला ओ ए स्क्वायर प्लस ओ ए स्क्वायर प्लस टू ओ बी स्क्वायर, डिस्टेंस फॉर्मूला सिंप्लीफाई एक्स प्लस थ्री वाई, एक इक्वेशन आई। दूसरी इक्वेशन से फिर हमने दोनों इक्वेशन को सॉल्व किया एंड वी हैव दिस कोऑर्डिनेट एक्स वाई एंड विच इज सर्कम सेंटर एंड रेडियस वी विल गेट ओ ए और ओ बी, किसी को कैलकुलेट कर ले वंस वी नो द कोऑर्डिनेट ऑफ ओ, ओ मिल गया कोऑर्डिनेट, सो ओ ए ओ बी रेडियस वी कैन कैलकुलेट, सो दिस वे वी कैन गेट द सर्कम सेंटर एज वेल एज सर्कम रेडियस, ठीक है। सो दिस इज अबाउट सर्कम सेंटर। नाउ वी विल मूव टू इन सेंटर, इन सेंटर ऑफ अ ट्राइंगल, दिस इज कोऑर्डिनेट सिस्टम के बेसिक में ये कर लेंगे आप, क्योंकि स्ट्रेट लाइन इसके बाद का एरिया है, पहले ये बेसिक समझने के बाद लोकस समझ में आएगा, लोकस के बाद वी विल एंटर टू स्ट्रेट लाइन। सो डोंट गेट नर्वस और ये मत हो सर अभी बहुत स्लो चल रहे हैं, हड़बड़ाइए नहीं, ये सब भी बेसिक है, दीज ऑल्सो यू मस्ट टू नो, क्योंकि इन पे भी छोटे छोटे क्वेश्चन डिजाइन होते हैं। मैं सीधा स्ट्रेट लाइन से नहीं स्टार्ट कर सकता हूँ, हाँ कई बच्चों को होता है सर हाउ स्लो यू आर गोइंग, लेकिन डियर कैसा है डायरेक्ट स्ट्रेट लाइन से तो सबको पता है, स्ट्रेट लाइन खींच दिया, इक्वेशन बना दिया, सम्स बनाने लगे, बट दीज बेसिक्स यू मस्ट टू नो, करेक्ट, ये भी जानना कंपलसरी है, स्ट्रेट लाइन तो करना ही करना है, दैट इज देयर ऑब्ली। Now we have in center. So in center, what it says, all of you aware, the angle bisector where it meets, correct? Where angle bisector. ठीक है? जो जहाँ पे मिलती है, this point is known as in center. Angle bisector where it meets, it is known as in center. एंड आपका इस रेडियस पे एक सर्कल बन जाएगा, वो इन सर्कल कहलाएगा, क्या कहलाएगा, इन सर्कल, ठीक है डियर, इन सर्कल। देन ठीक है, आई इज वर्टिसेस दिए हुए ए बी सी, इन सर्कल इज दिस, दिस इज इन सेंटर। इसके लिए हमारे पास डायरेक्ट फॉर्मूला है, कोऑर्डिनेट ऑफ इन सेंटर, दिस इज रिप्रेजेंटेड बाय ए एक्स वन बी एक्स टू सी एक्स थ्री ए प्लस बी प्लस सी, ए बी सी आर लेंथ ऑफ द साइड्स ऑफ अ ट्राइंगल ए बी सी, ठीक है, दिस इज ए बी सी, दिस इज ए सी, दिस इज ए बी सी,
this is the result of in center. Okay? So what is important here, we have to get the length of the side BC, AB, AB and AC, then only AB and C you will get. Once you have ABC, then x1, x2, y3, x3, it is given in your question. So you will calculate in center. ठीक है, so in center के लिए हमें हमारे पास ये result है. So I believe ये आप कर सकते हैं, there is not so difficult problems हमें मिलेंगे in center के. देख लें question, in center पे एक question देख लेते हैं. The in center of the triangle formed by 0, 0, 5, 12, 16, 12 is. ठीक है, दीज आर द एबीसी. ठीक है, सो हमें इन सेंटर चाहिए. तो मैं 0, 0 को ए ले रहा हूं. ठीक है, बी आई एम टेकिंग 5, 12 एंड सी आई एम टेकिंग 16, 12. तो सबके लेंथ हम निकाल ले पहले. सो ए इक्वल्स टू बी सी, इसकी लेंथ डिस्टेंस फॉर्मूला से आप निकाल लो. This is somewhere 11. B equals to AC. So B we are getting 20. And C, distance formula C you have to calculate. C is AB. Coordinates are given na? Coordinates are given. Distance formula se aap nikal lenge. AB equals to 30. Now ABC clear. So we'll use that in center formula, which is 11 into 0 plus 20 into 5. Plus 13 into 16 upon 11 plus 12, 20 plus 13. Similarly, y coordinate also you can get 11 into 0 plus 20 into 12 plus 13 into 12 divided by 11 plus 20 plus 13. So after simplifying it all, we have 7, 9. This is your in center of the triangle ABC when vertices are given. ठीक है, so dear, ये हमारे circumcenter, in center. ठीक है, now next at last we have orthocenter. Orthocenter भी calculate करने आता है NDA में, no doubt. It is perpendicular bisectors जो हैं वो orthocenter हैं जहाँ meet करते हैं. तो orthocenter में हमें concept वाले part को ध्यान में रखना होता है. लेट्स से इसके अंदर कुछ पॉइंट्स हैं जो अगर आप ध्यान में रखें तो ऑर्थो सेंटर के क्वेश्चन इजीली आप कर सकते हैं. जो पॉइंट्स हमने आपको मेंशन कर दे रहा हूं मैं. ऑर्थो सेंटर ऑफ अ राइट एंगल ट्राइंगल, ऑर्थो सेंटर ऑफ अ राइट एंगल ट्राइंगल इज वेयर द राइट एंगल इज देयर. ठीक है, ऑर्थो सेंटर, विल सी ऑर्थो सेंटर. ऑर्थो सेंटर हमें पता है साइड बाई सेक्टर से हम मीट करते हैं, दैट इज ऑर्थो सेंटर. इसमें थोड़े बेसिक कंसेप्ट के पार्ट को ध्यान में रखना है. डेयर ऑर्थो सेंटर है इन अ राइट एंगल ट्राइंगल लेट से एबीसी, तो जहां पे 90 होगी राइट एंगल होगी वो इस ट्राइंगल का ऑर्थो सेंटर होगा. पहली बात ये थोड़े कंसेप्चुअल याद रखने हैं आपको इन राइट एंगल ट्राइंगल, राइट एंगल ट्राइंगल एबीसी वेयर द एंगल इज 90, दैट इज नोन एज ऑर्थो सेंटर ऑफ दैट ट्राइंगल, राइट एंगल ट्राइंगल. ठीक है, इसी राइट एंगल ट्राइंगल पे सर्कम सेंटर जो है वो हाइपरटोनियस के मिड पॉइंट पे होती है. राइट एंगल ट्राइंगल में सर्कम सेंटर लाइज ऑन द मिड पॉइंट ऑफ हाइपोटेन्यूज. ठीक है, हाइपोटेन्यूज पे लाइज करती है सर्कम सेंटर इस राइट एंगल ट्राइंगल. ये कुछ कंसेप्ट है जो दिमाग में रहने चाहिए. ठीक है, an equilateral triangle mein these are basic notes, as in notes you have to remember.
equilateral triangle ABC ortho center, centroid, circumcenter and in center coincide या coincide जो भी बोले आप, नहीं equilateral triangle के अंदर यार अगर मेरा और सर्कम सेंटर अपने को मिल गया तो वो सेंट्रोइड भी होगा, सर्कम सेंटर भी होगा, ठीक है, इन सेंटर भी होगा है, ठीक है, ऑर्थो सेंटर, सेंट्रोइड, सर्कम सेंटर और इन सेंटर भी होगा व्हेन व्हेन ट्रायंगल इज इक्विलैटरल ट्रायंगल। तो इक्विलैटरल ट्रायंगल के अंदर ये चारों कॉन्साइज करते हैं, ऑर्थो सेंटर, सर्कम सेंटर, इन सेंटर, ठीक है, एंड सेंट्रोइड, रिमेंबर दिस। तो कभी कभी कंसेप्टुअल वाले क्वेश्चन में ये सब छोटी छोटी बातें आप ध्यान रखेंगे। एक कंसेप्ट, छोटी छोटी कंसेप्ट है जो मैं लिख दे रहा हूं थ्योरेटिकली, क्योंकि क्वेश्चन जब थ्योरेटिकली भी इसमें डिजाइन होते हैं तो वो याद रहना चाहिए आपको। लुक एट दिस, अ ट्रायंगल इज आइसोसेलस if any two of its median are equal, if length of median are equal in an isosceles triangle, तो उसके दो median equal हैं तो वो isosceles होगा। अगर isosceles triangle है तो दो उनके median क्या होते हैं, equal होते हैं। So these are notes that you have to remember. Look at this. Area of cyclic quadrilateral. This is S minus A, S minus B, S minus C, and S minus D. Remember this. This is very, very important. Area of cyclic quadrilateral. ABCD are length of that quadrilateral. ठीक है ये? तो ये छोटे छोटे पॉइंट्स आप अच्छे से नोट करके रखें, क्योंकि प्रॉब्लम्स हम उन पे करेंगे। एरिया ऑफ एन साइडेड रेगुलर पॉलीगन, रेगुलर मींस इक्वल साइड्स, रेगुलर पॉलीगन इज 1/4 पाई ए स्क्वायर कॉट पाई अपॉन एन। एन साइडेड पॉलीगन पाई ए स्क्वायर कॉट पाई अपॉन एन नंबर ऑफ साइड्स, ठीक है। सो दीज आर फ्यू बेसिक फॉर्मूलाज आर एट व्हाट आई प्रोवाइडेड, जो हम लोकस से पहले हम इन सब चीज़ों को करेंगे। तो इन पे बेस्ड प्रॉब्लम जो है डियर और मिसलेनियस प्रॉब्लम विल डिस्कस इन द नेक्स्ट क्लास। फॉर टूडेज क्लास ऑल ऑफ यू हैव टू गो थ्रू व्हाट आई टॉट यू। कुछ बच्चों को सब कुछ पता होगा है ना, बहुत बच्चों को सब कुछ मालूम होगा इसमें। आई एग्री, आई एम 100% श्योर बहुत बच्चों को बहुत चीज़ें पता होंगी इसमें, ठीक है, दैट इज़ वेल डन, वेरी गुड। बट एक बार गो थ्रू करिए दोनों चीज़ों को, और आपको खुद से लगता है सम्स बुक में है तो आप अटेम्प्ट कीजिए। नेक्स्ट क्लास में वी विल डू सम प्रॉब्लम्स बेस्ड ऑन दिस व्हाट आई टॉट टुडे, ठीक है। चलिए, बेस्ट ऑफ लक, टेक केयर ऑफ योर सेल्फ, थैंक यू। अच्छे से पढ़ाई कीजिए, मन से पढ़ाई कीजिए डियर।